तो हेलो गाइस, मेरे पास एक प्लेजर स्कूटी आया। तो मैंने इसका हाफ इंजन काम करता, इसका हाफ इंजन समस्या आ रहा है कि इसका पिकअप नहीं है पुराना जैसा। मैंने इसका कार्बोरेटर वेटर सब चेक कर लिया, कार्बोरेटर भी ठीक है। इसका साइलेंसर थोड़ा, जहाँ से लग रहा है मुझे, थोड़ा जाम ही है। साइलेंसर सफ़ा करवाएंगे। और इसका थोड़ा साइलेंसर गुना था, जो चूड़िया थे वो कट गए थे, उसे भी बनवाएंगे चूड़िया नए। और मैंने इसका कैम सॉकेट अभी सेकंड हैंड ही लिया के डाले हैं। और मैंने रोकर भी नया डाला है, कंपनी का रोकर। और ये आपको पुराना कैम सॉकेट, इसका पूरा तेज धार बना दिया है, धार। अब इसको भी रिप्लेस कर ही दिए हैं। अब